अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मिस्टर इंजीनियर यूट्यूब चैनल में एक दफा फिर से खुश आमदीद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को ये बताएंगे कि अगर आपकी मोटर चाहे वो वॉशिंग मशीन की हो या ड्रायर की मशीन की हो, अगर उसके अंदर से आवाज आती है तो उसको आप किस तरह से ठीक कर सकते हैं। अभी हमारी इस मोटर में मसला ये है कि जब ये चलती है तो बहुत ज्यादा शोर करती है। आज हमने इसको ठीक करना है, या सीधा सीधा अगर आप लोगों को बताऊं कि किसी भी मोटर के बैरिंग्स को किस तरह से चेंज किया जाता है, आज वो हम आपको तरीकाकार बताने वाले हैं। आप दोस्तों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस रेगुलरली देखने को मिलती रहे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। जी तो दोस्तों, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ये हमारे पास एक मोटर है। जब हम इसको चलाते हैं तो ये बहुत ज्यादा आवाज करती है। मैं जरा इसको ऑन करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। इसमें बेसिकली दो किस्म के फॉल्ट्स हैं। मैं जरा इसको ऑन करने की कोशिश करता हूँ। आप लोगों के बिल्कुल सामने कितना ज्यादा ये शोर कर रही है। सो इसके शोर करने की एक ही वजह है कि इसके बैरिंग्स में मसला आ गया। इसमें बेसिकली दो किस्म के बैरिंग्स होते हैं, एक नीचे वाली साइड पे होता है यहाँ पर, और एक ऊपर वाली साइड पे होता है यहाँ पर। सो इन बैरिंग्स के अंदर मसला आ गया। हमने आज इसके बैरिंग्स को ही चेंज करना है। सबसे पहले आप इसके कनेक्शंस को उतार लें। कनेक्शंस को उतार लेने के बाद आपने इसके कैपेसिटर को डिस्चार्ज करके साइड पे रख देना है। अभी हमारे पास ये है हमारी मोटर, हमने इसको खोलना है। इसको खोलना इंतहाई आसान है, एक अनाड़ी बंदा भी इसको खोल सकता है, मगर इसमें थोड़ा सा एहतियात की जरूरत है। अगर आप थोड़ी सी गलती करेंगे तो आपकी मोटर भी खराब हो सकती है। ठीक है जी दोस्तों, अभी हमने इसको ओपन करना है। ओपन करने के लिए यहाँ पर आप लोगों को 4 बोल्ट नजर आएंगे, इनको आपने खोल लेना है। सो मैं जरा जल्दी के साथ इनको खोल लेता हूँ। इनको खोल लेने के बाद जो इनके आप लोगों को यहाँ पर नट बोल्ट नजर आ रहे हैं, इनको आपने वापस इसी तरफ खींच लेना है। थोड़ी सी चोट लगाएंगे तो ये इस तरह के बोल्ट इसके आप लोगों को नजर आएंगे। तो इन चारों बोल्ट को हमने बाहर खींच लेना, नट बोल्ट को हमने बाहर खींच लेना है। ठीक है जी दोस्तों, नट बोल्ट्स को तो हमने खोल लिया है। अब यहाँ पर ये जो चीज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, इसको जरा गौर से समझिएगा। देखिए, अगर यहाँ पर आप छोटी सी गलती करेंगे तो आपकी मोटर भी खराब हो सकती है, उसकी वाइंडिंग में मसला आ सकता है। सो इस स्टेप को जरा गौर से समझिएगा। दोस्तों, यहाँ पर हमने इस मोटर को कुछ इस अंदाज से पकड़ लेना है कि इसको उल्टा इस तरह दोनों हाथों से पकड़ लेना है, और ये जो इसकी आगे नॉब है, ये जो ड्रम को घुमाती है, इसको हमने जमीन के साथ मारना है। किस तरह से मारना है जरा गौर से देखिएगा। ज्यादा जोर नहीं लगाना, बिल्कुल आराम आराम से 3 से 4 दफा मारेंगे तो ये खुल जाएगी। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ये खुल चुकी है। इसके खुलने के बाद आपने प्यार से इसके जो ये अंदर राउटर है, इसको आपने बाहर निकाल लेना है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने अपनी मोटर को बिल्कुल ठीक तरह से खोल लिया है। ये इसकी वाइंडिंग है, इसको जरा एहतियात से पकड़ें। ठीक है, इसको अब साइड पे रख दें। अब सारा काम इसके राउटर का होगा। यहाँ पर कुछ मोटर्स ऐसी होती हैं जिनको थोड़ा सा जोर लगाना पड़ता है, ज्यादा जोर लगाना पड़ता है, जिसकी बाद वो इनका ये राउटर जो है वो बाहर आता है। अभी यहाँ पर हमने ये देखना है कि कौन से बैरिंग के अंदर मसला है। एक बैरिंग ये है और एक बैरिंग ये है। दोनों में से चेक करने का तरीका ये है कि बैरिंग को जोर से घुमाएं। जिस बैरिंग के अंदर से आप लोगों को आवाज आ रही है वो वाला बैरिंग खराब है। तो मुझे इस बैरिंग के अंदर से डाउट है कि ये वाला बैरिंग, इसके ऊपर आप देख सकते हैं किस तरह से जंग भी लगा हुआ है। सो हमने इस बैरिंग को बाहर निकाल देना है। कोशिश करें जब आपने मोटर खोली हो तो चाहे दोनों बैरिंग को आप निकाल सकते हैं, मगर मैं इस केस में इसी बैरिंग को निकालने वाला हूं क्योंकि ये बैरिंग के अंदर मुझे मसला लग रहा है। अभी दोस्तों, यहाँ पर इस बैरिंग को खोलना बहुत ही आसान है। आप इसके पीछे कोई भी चीज रख लें जो कि इसको इस तरह से रखे कि ये तिरछुआ आए, ताकि आप इसके बैरिंग को आसानी से खोल सके। प्लास को ले लें, प्लास को आपने यहाँ पर रखना है और हथौड़ी की मदद से आपने इसके ऊपर चोट लगानी है। थोड़ा सा जोर लगेगा, एक दफा इधर से लगानी है, फिर इसको थोड़ा सा घुमाकर फिर चोट लगानी है, तो ये बैरिंग ऑटोमेटिकली बाहर आ जाएगी। मैं आपके सामने अभी करता हूं तो आप देखिएगा। आप लोगों ने यहाँ पर देखा कि हमने अपने बैरिंग को बिल्कुल ठीक तरह से बाहर निकाल लिया है। सो अब यहाँ पर इसके ऊपर जंग भी देख सकते हैं कि कितना जंग लगा हुआ है इस बैरिंग के ऊपर। सो हम सेम नंबर का बैरिंग मार्केट से ले आते हैं, बैरिंग का नंबर इसके ऊपर लिखा होता है। सो इस नंबर का बैरिंग हम मार्केट से ले आते हैं और फिर उसको इसी तरह से हमने इसके अंदर लगा देना है। ठीक है जी दोस्तों, बैरिंग हम नया ले आए हैं। अभी हमने इस बैरिंग को इसके अंदर लगाना है। बहुत ही आसान है, चाहे इस साइड से लगाएं चाहे इस साइड से लगाएं। अब आपने यहाँ पर इसको अच्छी तरह से रख के टाइट करना है। एक चीज का ख्याल रखना है कि बिल्कुल सीधा बैरिंग आपने नीचे की तरफ ले जाना है। अब यहाँ पर इसे लगाने का एक तो तरीका ये है कि आप इसके ऊपर कोई भी पाइप चढ़ाकर ऊपर हथौड़ी से मारेंगे तब भी ये फिट आ जाएगा। नहीं तो अगर आपके पास नहीं है पाइप तो आप सिंपली यहाँ पर हथौड़ी को रखें सेंटर में और इसके ऊपर आहिस्ता आहिस्ता से जरब लगाएं, इस साइड पे भी और इस साइड भी। चारों साइड पे आपने अच्छी तरह से जरब लगानी ताकि ये बैरिंग बिल्कुल ठीक तरह से बैठ जाए। सो मैं जरा जल्दी के साथ इसके ऊपर जरब लगाता हूँ। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि बैरिंग बिल्कुल ठीक तरह से फिक्स हो चुका है। अभी हमने इसका जो स्टेटर है इसको इसके अंदर फिक्स करना है।
बड़े ही एहतियात से पकड़ें, क्योंकि यहाँ पर अगर आप कोई गलती करेंगे तो आप नुकसान कर बैठेंगे। सो यहाँ से बड़े ही प्यार के साथ आप इसके राउटर को इसके स्टेटर के अंदर डाल दें। राउटर को स्टेटर के अंदर डालने के बाद आपने एक काम करना है कि जहां से आपने इन नट बोल्ट को निकाला था उसके पॉइंट्स को बिल्कुल उसके सामने ले आना है। बिल्कुल बराबर करके आपने इन बोल्ट्स नट बोल्ट्स को इसके अंदर से एंटर कर देना है। अच्छा जी, अभी आपने यहाँ पर जहां पर हमने बैरिंग को इंसर्ट किया था इस जगह पर थोड़ी सी हथौड़ी लगाकर इसको बिल्कुल फिट कर देना है। मतलब इसको इस तरह से इसके अंदर बिठा देना है कि इसके अंदर लूजिंग ना रहे, इसके अंदर वक्फा ना रहे। सो मैं इसको चारों तरफ से जरब लगाकर इसको अच्छी तरह से इसके ऊपर बिठाकर इन बोल्ट्स को नट बोल्ट्स को टाइट कर देता हूँ। ठीक है जी दोस्तों, अभी मोटर को अच्छी तरह से फिक्स करने के बाद आपने हाथ से इसको घुमा के चेक कर लेना है कि आया ये इजीली मूव कर रही है। आप यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल इजीली मूव कर रही है। अभी हमने इसके कैपेसिटर के कनेक्शंस को भी लगा दिया है। मैं इस मोटर को जरा ऑन कर लेता हूँ। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि कितनी ज्यादा आवाज थी इसकी, अब ये बिल्कुल अपनी बिल्कुल नॉर्मल सिचुएशन के ऊपर आ गई है। जितनी नॉर्मली इस मोटर की आवाज होती है ये उसके ऊपर आ चुकी है और ये मोटर बिल्कुल ठीक तरह से काम कर रही है। दोस्तों, इस वीडियो को बनाने का मकसद ये था कि आप लोगों को गाइड किया जाए कि किस तरह से आप खुद से इस बैरिंग को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर इस वीडियो को बनाने का मकसद हरगिज ये नहीं था कि किसी के रिजल्ट के ऊपर लात मारी जाए या किसी कारीगर को गलत कहा जाए कि कारीगर आपसे ज्यादा पैसे लेते हैं, आप खुद से काम करें। इस वीडियो को बनाने का मकसद ये था कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को गाइड किया जाए, क्योंकि हमारी वीडियो में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि कारीगर हैं। हमारी वीडियो से ही सीखकर वो हलाल रिज़्क भी कमा रहे हैं। सो हमारी वीडियो का यही मकसद होता है कि आप दोस्तों को ज्यादा से ज्यादा गाइड किया जाए ताकि आप हलाल रिज़्क कमा सकें या अपने घर की जो परेशानियां उनको खुद सॉल्व कर सकें। सो फाइनली दोस्तों, आज की वीडियो यहीं तक थी। अगर इस वीडियो को लेकर आपके जहन में कोई भी किसी किस्म का सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा। और अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो यार क्या कर रहे हो, वीडियो को जल्दी से लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस वीडियो से मुस्तफीद हो सकें। सो दोस्तों, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।